राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी जो जोधपुर, राजस्थान हाईकोर्ट जोधपुर, ये नोटिस आया। नोटिस में बताया गया है कि जो अभी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो सेकंड ग्रेड की भर्ती है उसके 5/7/2022 से 7/7/2022 मतलब 5 जुलाई से लेके 7 जुलाई 2022 को आयोजित होगा। जो आयोजन वो होगा, वो कहाँ होगा? जयपुर में। इसका आयोजन कहाँ होगा? तो जयपुर में होगा। जो भी कैंडिडेट इसमें पास हुए हैं वो इसका प्रवेश पत्र लिखा है कि फाइनली शेड्यूल एडमिट कार्ड टू कैंडिडेट प्रोविजनल क्वालिफाइड। एग्ज़ाम कब है? 5/7/2022 को। आज से देखा जाए तो 1 महीना पड़ा है जुलाई में।